नमस्कार दोस्तों, मैं DRX शुभम गर्ग। स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में, जिसमें हम आज आपको मॉन्टेल एलसी टैबलेट के बारे में संपूर्ण जानकारी देंगे। यह टैबलेट सर्दी के लिए बहुत ही अच्छी टैबलेट मानी गई है। मॉन्टेल एलसी टैबलेट एक कॉम्बिनेशन दवा है जिसका इस्तेमाल एलर्जी के लक्षणों में किया जाता है, जैसे नाक बहना, बंद नाक, छींक आना, खुजली होना, आँखों से पानी आना, सांस लेने में परेशानी। इन सब तकलीफ़ों को दूर करने के लिए किया जाता है। दोस्तों, अगर हमारे चैनल में आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे आगे आपको मेडिसिन के बारे में और भी जानकारी मिलती रहे। मॉन्टेल एलसी टैबलेट का इस्तेमाल करने का तरीका। मॉन्टेल एलसी टैबलेट के क्या क्या उपयोग हैं, इसके क्या क्या कार्य हो सकते हैं और इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। मॉन्टेल एलसी टैबलेट का उपयोग कई प्रकार की स्थितियों का इलाज करने में किया जाता है, जिसमें नाक से पानी बहना, छींक आना, खुजली होना, आँखें सूजना, सांस लेने में दिक्कत आदि शामिल होते हैं। मॉन्टेल एलसी में लीवोसिट्रिजिन और मॉन्टेलोकास्ट होता है, जिसमें लीवोसिट्रिजिन 5 mg और मॉन्टेलोकास्ट 10 mg में होता है। लीवोसिट्रिजिन एक एंटी एलर्जिक दवा है जो एलर्जी के कारण उत्पन्न होने वाली समस्याओं को दूर करने में सहायक होती है, और मॉन्टेलोकास्ट एक ल्यूकोट्रीन विरोधी है जो इसकी रासायनिक चीज़ों को ब्लॉक करके काम करता है। यह खासकर श्वास और नाक में सूजन को कम करने में काम करती है। मॉन्टेल एलसी के कई फायदे भी होते हैं, जैसे दमा, अस्थमा, नाक में इन्फेक्शन, त्वचा से संबंधित समस्याएं। एलर्जी में बहुत ही फायदेमंद है। मॉन्टेल एलसी टैबलेट को खाने के बाद ही लेना चाहिए, क्योंकि इस दवा का सेवन करने के बाद आपको नींद भी आ सकती है। इसका असर शरीर में 24 घंटों तक होता है।